तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज है हमारे चैलेंज का डे 2 और आज मैं मैं फोकस करूँगा, कुछ एक शॉर्ट डालूँगा और अभी ये एक लॉन्ग फॉर्म वीडियो भी डालूँगा मैं। तो अभी तो ये जैसे कि मैं स्कूल से ही वापस आया हूँ, अभी स्कूल से वापस आया हूँ, इसलिए अभी मैं क्या कहते हैं नहा वहाँ के फ्रेश हो के खाना खा के तो क्या कहते हैं अभी मेरा कुछ काम है। मुझे पहले तो कुछ सामान ख़रीदना और फिर नीचे से क्या कहते हैं बेसमेंट से तोतों का केज डाला है, क्योंकि जो मेरे तोते हैं ना उन्होंने अंडे दे दिए शायद से, वो अपने ब्रीडिंग बॉक्स में ही हैं बहुत दिनों से। और जो मेरे पास एक सिंगल मेल है, वो उसकी जो फीमेल है उसकी डेथ हो गई, हम लोग उसकी फीमेल भी बहुत जल्दी लेंगे। ये जो है ना, ये मेरा हैंड टेम सिंगल मेल है और ये वो पीछे फीमेल बैठी है और मेल अंदर बॉक्स में। अभी ये फीमेल अभी बाहर आई है थोड़ी देर, तो हो सकता है मुझे इन्होंने अंडे दिए हैं तो। और ये उसको बहुत ज़्यादा मार रहे हैं जो सिंगल मेल है, और उसको कुछ इधर उधर ज़ख्म भी हो गए। तो क्या कहते हैं मैं कुछ सामान ख़रीदूँ के लाऊँगा और फिर इनका केज नीचे बेसमेंट से लेके आऊँगा और ऊपर इन्हें रखूँगा। तो अभी तब तक के लिए मैं व्लॉग बंद करता हूँ, मैं आप लोगों से मिलता हूँ 2 सेकंड में। तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वापस से अभी मैं अपना काम करके आ चुका हूँ सब, और अभी मैं केज भी ले आया हूँ। और मैंने क्या कहते हैं जो सिंगल वाला मेरा हैंड टेम मेल है उसे अलग भी कर दिया है, आप देख सकते हैं। ये मेरा पुराना केज है, बैकअप के लिए भी केज ये मैंने रख दिया था कि वो यही है ना कि जब क्या कहते हैं कोई एक पेयर अंडे दे तो फिर जो मेल को भी तो अलग करना होगा, और दूसरा मेल होगा दूसरे फीमेल का, उसको भी अलग करना होगा। तो अभी मैं ज़रा आप लोगों को बाहर निकाल के दिखाता हूँ अपना ये मेल सिंगल कॉकटेल। ये अभी इसके लिए नया केज है, क्योंकि ये इस वाले केज में कभी भी आया नहीं है, तो अभी ये बहुत डर भी रहा है उस केज में। लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता सेट हो जाएगा और ज़्यादा टाइम की बात भी नहीं है, कुछ 1 महीने की बात है, फिर ये वापस अपने उसी घर में जाएगा। ये है मेरा मेल कॉकटेल और ये बहुत ही फ्रेंडली है, काटता भी नहीं है। और ये था हमारा डे 2 365 डेज़ में 100 के सब्सक्राइबर्स करने का। और आज मैं कुछ शॉर्ट्स भी अपलोड करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। ये करेगा आज का व्लॉग एंड। हाँ चलो क्रीम, आज का व्लॉग एंड करो। चलो ये नहीं कर रहा तो मैं ही कर देता हूँ। तो आज के लिए इतना ही गाइस, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।